जी अस्सलाम वालेकुम। ये देखें जी माशाल्लाह सरगोदा जा रहे थे मोटरवे से उतर के, तो ये बड़ी अच्छी चीज़ रोड पे नज़र आई है माशाल्लाह। बड़ा ही ज़बरदस्त ट्रक है, बहुत ही प्यारा ट्रक है। इसके पीछे एक भाई ने माशाल्लाह दो आलम दीन की तस्वीरें लगाई हुई हैं, बहुत अच्छी बात है। यहाँ लोगों ने संजय दत्त, शाहरुख खान, सलमान खान, सुल्तान राय की तस्वीर लगाई है, तो जिसका कोई फ़ायदा माशाल्लाह। असल में यही हमारे हीरो हैं और यही हमारे एक्टर हैं जो भी हैं, माशाल्लाह हमारे लिए बहुत अहमियत रखते हैं। ज़िंदाबाद।